हेलो माय डियर स्टूडेंट्स, टुडे वी आर गोइंग टू डिस्कस बेटा नेक्स्ट चैप्टर फॉर सिलेबस, दैट इज क्लासिफिकेशन ऑफ एलिमेंट्स एंड पीरियोडिसिटी एंड प्रॉपर्टीज। बेटा इस चैप्टर के फर्स्ट लेक्चर में आज हम डिस्कस करेंगे पीरियोडिक टेबल एंड इट्स हिस्टोरिकल डेवलपमेंट। मेन पीरियोडिक टेबल क्या है और इसकी क्या हिस्ट्री है, ओके कैसे डेवलप हुई, कौन कौन साइंटिस्ट आए इसको डेवलप करने के लिए, पीरियोडिक टेबल को बनाने के लिए किस किस ने क्या टेबल बनाई, ओके वी डिस्कस ऑल अबाउट दिस इन दिस पीरियोडिक टेबल बेटा। ओके तो फर्स्ट ऑफ ऑल व्हाट डू मीन बाय पीरियोडिक टेबल, क्या होती है बेटा पीरियोडिक टेबल, बेटा ए टेबल व्हिच क्लासिफाइज डिफरेंट एलिमेंट्स और व्हिच क्लासिफाइज द एलिमेंट्स अकॉर्डिंग टू देयर प्रॉपर्टीज इन सच ए वे दैट द एलिमेंट्स विद सिमिलर प्रॉपर्टीज आर अरेंज्ड इन सेम कॉलम but the elements with different properties are arranged in different columns, okay so this is called periodic table, isko hum periodic table bolte hain beta। ab main definition likh deta hu iski, a table which classifies the different elements or which classifies the elements which classifies the elements in such a way that classifies the elements in such a way that the elements with similar properties, the elements with similar properties with similar properties are arranged in same column, elements with similar properties are arranged in same column but the elements with different properties, the elements with different properties are arranged in different columns is called periodic table। उस टेबल को हम periodic table बोलते हैं बेटा, which classifies the elements in such a way that the elements with similar properties are arranged in beta same column mein honge but the elements with different properties are arranged in different columns, this is called periodic table। ab hum discuss karenge beta yahan par historical development of this periodic table, kya history hai is periodic table ki, okay now we are going to discuss beta historical development of periodic table, kya history hai periodic table ki, we are going to discuss this beta। to historical development of beta first of all we discuss Dobernier tribes, beta Dobernier is the name of scientist, Dobernier scientist ka name hai beta, Dobernier ne kya kaha beta, Dobernier is the name of scientist beta, Dobernier ne kya kaha, Dobernier ne apne jo tribes diye 1817 mein diye, first of all history mein, now we are going to discuss historical development, this historical development of periodic table ye discuss kar rahe hain beta। to historical development mein jo first scientist aaya that is Dobernier, d o e b e r e i n e r, Dobernier's tribes, Dobernier ne apne tribes diye, Dobernier gave his law in 1817 mein apna law diya Dobernier ne beta। tribes, if we dissociate this word in two parts, tribes, tri and tri, first the part iska kya indicate karta hai, tri, tri mean three, mean kya kiya Dobernier ne beta, he arranged the elements in the group of three, teen teen ke group mein arrange kiya, kaise arrange kiya beta, in such a way that either their atomic weights are similar or the atomic weight of middle one is arithmetic mean of other two, okay kya hoga beta, according to this law beta the elements
are arranged in such a way that are arranged in a group of three are arranged in a group of three in such a way that either their atomic weights are similar, या तो उनके एटॉमिक वेट क्या होंगे जो तीन तीन के ग्रुप में अरेंज करेंगे सिमिलर होंगे, और द एटॉमिक वेट ऑफ मिडल वन जो बीच वाला एलिमेंट होगा इज अर्थमेटिक मीन बेटा। अर्थमेटिक मीन का मतलब क्या बेटा, एवरेज ही ले लेते हैं हम, मीन ले लेते हैं हम उसका, ये भी बोल देते हैं हम, ठीक है ना। अगर मान ले आपको अर्थमेटिक मीन जो वर्ड है थोड़ा टफ लगे, कई बार बच्चे को लगता है कि अर्थमेटिक मीन इज टफ वर्ड, तो आप सिंपल, कोई बड़ी दिक्कत वाली बात नहीं है इसमें, आप बेटा सिंपल इसे बेटा एवरेज बोल सकते हैं, आप इसे बेटा सिंपल मीन बोल सकते हैं, मीन ऑफ द अदर टू, ओके। अर्थमेटिक मीन बोल दो या फिर मीन बोल दो, ओके बेटा, मैं यही बोल रहा था आपको अभी तक। तो और द एटॉमिक वेट ऑफ मिडल वन इज अर्थमेटिक मीन, ओके। अर्थमेटिक मीन ऑफ अदर्स टू, ओके। अर्थमेटिक मीन का मीनिंग बार बार बोल रहा हूं मैं, क्या बेटा अर्थमेटिक मीन मीन वो बेटा एवरेज होगा। मान लिया मिडल वन एलिमेंट है और साइड वाले दो एलिमेंट है, एक लेफ्ट में है उसके, दूसरा राइट में है उसके बेटा, उन दोनों का एटॉमिक वेट का सम करेंगे डिवाइडेड बाय टू नंबर ऑफ एलिमेंट्स, वो एवरेज होता है, अर्थमेटिक मीन ही होता है, मैथमेटिक्स में भी आप लोग करते हैं, ओके। अर्थमेटिक मीन ऑफ अदर टू, ओके। अर्थमेटिक मीन ऑफ अदर टू, तो दिस इज अकॉर्डिंग टू क्या है बेटा, अकॉर्डिंग टू दिस नो, दिस इज बेटा डोवर्नियर ट्रायड्स। सिंपल सा पॉइंट है कि टू केसेस बनाए उसने, क्या कैसे अरेंज किया, या तो भाई जो एटॉम जो एलिमेंट्स है कैसे अरेंज करें, अरेंज द एलिमेंट्स इन ए ग्रुप ऑफ थ्री, तीन तीन के ग्रुप में अरेंज किया बेटा, कैसे, इन सच ए वे दैट आइदर देयर एटॉमिक वेट्स आर सिमिलर और द एटॉमिक वेट ऑफ मिडिल वन इज अर्थमेटिक मीन ऑफ अदर टू, दो एलिमेंट का जो बाकी के दो एलिमेंट है उनका अर्थमेटिक मीन होगा। फॉर एग्जाम्पल देखिए बेटा, इसका एग्जाम्पल ले लेता हूं मैं, फॉर एग्जाम्पल बेटा आयरन कोबाल्ट एंड निकल, देखिए आयरन कोबाल्ट निकल फर्स्ट राइट लिया मैंने, तीन तीन के ग्रुप में अरेंज किया उसने, फर्स्ट राइट लिया, तो एटोमिक वेट ऑफ आयरन इज बेटा 55.85, एटॉमिक वेट ऑफ बेटा कोबाल्ट जो होता है दैट इज 58.91, एटॉमिक वेट ऑफ निकल जो होता है बेटा दैट इज 58.73 ले लेते हैं, बिल्कुल एग्जैक्ट डेसिमल पॉइंट में लेना है तो 58.93 एंड दिस इज 58.71। अब इन तीनों का एटॉमिक वेट देखो आप, सिमिलर है, कोई बहुत ज्यादा डिफरेंस है नहीं है, तो सिमिलर एटॉमिक वेट्स, दीज एलिमेंट्स हैव सिमिलर एटॉमिक वेट, इनके एटॉमिक वेट क्या बेटा सिमिलर है, दीज एलिमेंट्स हैव सिमिलर एटॉमिक वेट, ओके। इनके एटॉमिक वेट क्या बेटा सिमिलर है इन तीनों एलिमेंट के, तो फर्स्ट ट्राइड मैंने बता दिया, यहाँ पर आपको एग्जाम्पल दिया है कि अरेंज द एलिमेंट्स इन सच ए वे दैट आइदर द एटॉमिक वेट्स आर सिमिलर, और सेकेंड एग्जाम्पल में ले रहा हूँ बेटा, सेकेंड जो डेफिनेशन में पॉइंट बोला गया उसके अकॉर्डिंग कि एटॉमिक वेट ऑफ मिडिल वन इज अर्थमेटिक मीन ऑफ अदर टू, बिल्कुल सिंपल ट्राइड ले रहा हूँ, लिथियम सोडियम पोटेशियम चेक करो, एटॉमिक वेट ऑफ लिथियम जो होगा बेटा कितना होता है 7, एटॉमिक वेट ऑफ सोडियम कितना होता है बेटा 23, एटॉमिक वेट ऑफ पोटेशियम कितना होता है बेटा 40 होता है 39 होता है 19 एटॉमिक नंबर होता है बेटा इसका 19 एटॉमिक नंबर, ओड नंबर है 2n+2z+1 हो जाएगा रूल, ओके, तो 39 बनेगा। नाउ सी हियर बेटा, एटॉमिक वेट ऑफ दिस मिडिल एलिमेंट इज अर्थमेटिक मीन ऑफ अदर टू, चेक करके देखो बेटा, हियर 7
प्लस 23 डिवाइडेड बाय 2, अर्थमेटिक मीन लेके देखो कितना हो गया, 7 प्लस 23 30 बाय 2 है, 7 प्लस 23 सॉरी 39 था बेटा, 7 प्लस 39 डिवाइडेड बाय 2 क्या बना देखो, 9 एंड 7 16 हो गया बेटा ये, एंड 4 46 डिवाइडेड बाय 2 दैट इज 23। और 23 क्या है, दिस इज बेटा एटॉमिक वेट ऑफ सोडियम। ओके ये क्या है, एटॉमिक वेट ऑफ सोडियम है या नहीं है, मीन द एटॉमिक वेट ऑफ मिडिल एलिमेंट इज अर्थमेटिक मीन ऑफ अदर टू, दिस इज सेकंड एग्जांपल फॉर दिस डोबर्नियर ट्राइड्स बेटा। इस टाइप से उसने डिफरेंट एलिमेंट्स को जो नॉन एलिमेंट्स थे उनको डिफरेंट ट्राइड्स में अरेंज किया। ओके नाउ बट ये लो फेल हो गया, क्यों, फर्स्ट तो बेटा क्या लिमिटेशन रही इसकी, कुछ लिमिटेशन थी क्या कि दिस लो वाज नॉट एप्लीकेबल फॉर ऑल द नॉन एलिमेंट्स, सभी नॉन एलिमेंट्स को ट्राइड्स में अरेंज नहीं कर पाया हुआ, ही वाज अनेबल टू अरेंज ऑल द नॉन एलिमेंट्स इन ट्राइड्स, सो दिस लो गॉट फेल, ये फेल हो गया बेटा। ओके तो क्या लिमिटेशन रही बेटा इसकी, व्हाट इज द लिमिटेशन ऑफ दिस लॉ बेटा, लिमिटेशन क्या लिमिटेशन थी बेटा इसकी, लिमिटेशन क्या थी बेटा कि जो डोबर्नियर था ही वाज अनेबल टू अरेंज ऑल द नॉन एलिमेंट्स, ही वाज अनेबल टू अरेंज ऑल द नॉन एलिमेंट्स, उस टाइम पर जितने एलिमेंट्स पता थे उनको, ऑल द नॉन एलिमेंट्स इन ट्राइड्स, सभी नॉन एलिमेंट्स को ट्राइड्स में अरेंज नहीं कर पाया, सो दिस लॉ गॉट फेल। ओके सो दिस बिकम्स लिमिटेशन ऑफ डोबर्नियर ट्राइड्स, इसलिए ये लॉ फेल हो गया बेटा। उसके बाद नेक्स्ट लॉ आया, नेक्स्ट इसके बाद जो साइंटिस्ट आया बेटा, हम इंपॉर्टेंट हिस्टोरिकल डेवलपमेंट्स डिस्कस कर रहे हैं, इंपॉर्टेंट साइंटिस्ट को डिस्कस कर रहे हैं बस, सभी को नहीं, इसके बीच में और बहुत सारे आए ठीक है, जिनका बहुत ज्यादा कोई कॉन्ट्रीब्यूशन नहीं रहा। ओके तो हम सेकंड जो डिस्कस करेंगे यहाँ पर, न्यूलैंड्स लॉ ऑफ ऑक्टेव्स, सेकंड हिस्टोरिकल डेवलपमेंट में सेकंड लॉ वी आर गोइंग टू डिस्कस, न्यूलैंड्स लॉ ऑफ ऑक्टेव्स। न्यूलैंड ने कहा, क्या कहा बेटा, न्यूलैंड इज द नेम ऑफ साइंटिस्ट। ओके 1865 में दिया था उसने अपना लॉ बेटा न्यूलैंड्स ने, तो न्यूलैंड ने न्यूलैंड्स लॉ ऑफ ऑक्टेव बोला जिसने, जिसको हमने अब ऑक्टेव, ऑक्ट ऑक्टेव में क्या वर्ड आता है, ऑक्ट, ऑक्ट का मीनिंग होता है एट। न्यूलैंड ने क्या किया बेटा, ही अरेंज द एलिमेंट्स इन सच अ वे दैट, कैसे अरेंज किया, फर्स्ट ऑफ ऑल ही अरेंज द डिफरेंट एलिमेंट्स इन द इंक्रीजिंग ऑर्डर ऑफ देयर एटॉमिक वेट, एटॉमिक वेट के इंक्रीजिंग ऑर्डर में अरेंज किया, और कैसे अरेंज किया बेटा, वही इस टाइप से अरेंज किया कि प्रॉपर्टीज ऑफ एवरी एट्थ एलिमेंट आर सिमिलर टू those of the first one, okay, like eighth note of a musical scale, उस type से ठीक है, mean हर एक आठवें element की जो properties होंगी first element के साथ similar होंगी, okay, तो इस type से arrange किया, देखो फिर लिख देते हैं second Newland's law of octaves, Newland's law of octaves, he gave this law beta in 1865 mein diya ye law usne, kya tha is law ke according beta, according to this law is law ke according kya tha beta, the different lighter elements, ek aur point lighter elements arrange kiye the theek hai na, the lighter elements are arranged in the increasing order of their atomic weight, the lighter elements are arranged in the increasing order of their atomic weight ke increasing order mein arrange kiya, kaise, in such a way that
the properties of every eighth element. The properties of every eighth element are similar to those of first one, like eighth note of a musical scale. बेटा म्यूजिकल स्केल पर बेस्ड था, लाइक एट नोट ऑफ ए म्यूजिकल स्केल. म्यूजिकल स्केल में कितने एट नोट होते हैं, कौन कौन से देखो, सा रे गा मा पा धा नी सा. अभी देखो एट नोट मीन सेवन, वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स सेवन और एट. देखो एट्थ नोट है जो म्यूजिकल स्केल का सेम आ गया, सारे गामा पाधानी सा, सारे गामा पाधानी सा, ओके, जैसे म्यूजिक टीचर बच्चों को सिखाते हैं, सेम उसी टाइप से. उसने भी एलिमेंट्स को अरेंज किया, मीन कैसे अरेंज किया, ही अरेंज द डिफरेंट एलिमेंट्स इन सच ए वे दैट बेटा कि द एलिमेंट्स विद सिमिलर प्रॉपर्टीज और प्रॉपर्टीज ऑफ एवरी एट्थ एलिमेंट आर सिमिलर टू दैट ऑफ फर्स्ट वन. ये वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स सेवन एट, ओके. तो एट्थ एलिमेंट की प्रॉपर्टीज फर्स्ट एलिमेंट के साथ सिमिलर है तो इसके नीचे आएगा, ओके. मीन यहाँ से स्टार्ट करेंगे तो यहाँ से स्टार्ट करेंगे तो यहाँ पर एट बनेगा, यहाँ से स्टार्ट करेंगे तो यहाँ पर एट बनेगा, यहाँ से स्टार्ट करेंगे तो यहाँ पर एट बनेगा. मीन प्रॉपर्टीज ऑफ एवरी एट्थ एलिमेंट आर सिमिलर टू दैट ऑफ फर्स्ट वन. समझ में आया पॉइंट? ये था बेटा न्यूलैंड्स लॉ ऑफ ऑक्टेव्स. ठीक है, देखो मैं एग्जाम्पल ले लेता हूँ अब एलिमेंट्स का. कैसे? सपोज लिथियम, सोडियम, सोडियम लिथियम के बाद बेरिलियम बेटा, लिथियम लेफ्ट राइट चलेंगे, लिथियम बेरिलियम बोरॉन कार्बन नाइट्रोजन ऑक्सीजन फ्लोरीन नियोन. ओके, अब नियोन नहीं, नोबल गैसेज वर नॉट डिस्कवर्ड एट दैट टाइम, नोबल गैसेज वर नॉट डिस्कवर्ड एट दैट टाइम. फ्लोरीन फ्लोरीन के बाद आएगा बेटा फिर सोडियम, देन दिस, देन मैग्नीशियम बेरिलियम के बाद, बोरॉन के बाद क्या आएगा बेटा एल्युमिनियम, कार्बन के बाद सिलिकॉन, नाइट्रोजन के बाद फास्फोरस, ऑक्सीजन के बाद सल्फर, क्लोरीन के बाद क्लोरीन. नोबल गैसेस वर नॉट डिस्कवर्ड, ओके. क्लोरीन के बाद क्या आएगा फिर, पोटेशियम आ जाएगा सीधा, एंड सो ऑन. यहाँ पर क्या होगा, कैल्शियम, एंड सो बाल गया होता है, ठीक है ना, गैलियम आ जाएगा, एंड सो ऑन चलते जाएंगे. In this way, he arranged the different elements in such a way that, कैसे arrange किया बेटा, the properties of every eighth element are similar to that of first one, first element के साथ similar होंगे, okay? तो इस type से उसने arrange किया elements को, but इसके भी कुछ limitation रही, इसके भी कुछ mean, अब यहाँ पर क्या है, mean इनकी properties क्या होंगी, similar properties होंगी, इनकी properties similar होंगी, properties similar होंगी, and so on. इस type से these elements which are arranged in the same group or same column here, these all these elements have similar properties. Inki properties kya hongi beta, similar properties honge, these elements have similar properties. Understand kya point? Ye tha to similar properties wale element jo elements hai wo arrange ho gayi yahan par, but iski bhi limitation thi. Kya limitation thi iske beta, what is limitation beta, limitation kya thi ki एक तो भाई आफ्टर द डिस्कवरी ऑफ नोबल गैसेस, नोबल गैसेस वर डिस्कवर्ड अराउंड 1900 के अराउंड डिस्कवर हुई थी बेटा. आफ्टर द डिस्कवरी ऑफ नोबल गैसेस द प्रॉपर्टीज ऑफ एवरी एट्थ एलिमेंट वर नॉट सिमिलर टू फर्स्ट वन, ओके. ये नहीं रहा फिर, ओके. हाँ, तो प्रॉपर्टीज ऑफ एवरी एट्थ एलिमेंट, उसने कहा ना कि एट्थ एलिमेंट की प्रॉपर्टीज सिमिलर होंगी फर्स्ट वन के साथ, फर्स्ट के साथ, ओके. एट्थ एलिमेंट, अब एट्थ नोट था, इन सच ए वे दैट द प्रॉपर्टीज ऑफ एवरी एट्थ एलिमेंट, ये रहा, एवरी एट्थ एलिमेंट आर सिमिलर टू दैट ऑफ फर्स्ट वन. मीन फर्स्ट और एट्थ का जो कॉम्बिनेशन था वो नहीं बना आफ्टर द डिस्कवरी ऑफ नोबल गैसेस, नोबल गैसेस की डिस्कवरी के बाद, ओके बेटा. सो लिमिटेशन बनी क्या, आफ्टर द डिस्कवरी
ऑफ नोबल गैसेस। नोबल गैसेस की डिस्कवरी कब हुई थी? अराउंड 1900 में हुई थी बेटा। द प्रॉपर्टीज ऑफ एवरी एट्थ एलिमेंट, एवरी एट्थ एलिमेंट वर नॉट सिमिलर। फर्स्ट एलिमेंट के साथ सिमिलर नहीं रही बेटा। ओके, एवरी एट्थ एलिमेंट की फिर नाइन्थ हो गया, मीन उसका रूल तो फेल हो गया ना। ठीक है, सेकंड लिमिटेशन क्या रही बेटा इसकी, इस लॉ की बेटा, कि दिस लॉ वाज एप्लीकेबल ओनली फॉर लाइटर एलिमेंट्स। ये लॉ सिर्फ और सिर्फ लाइटर एलिमेंट्स के लिए ही एप्लीकेबल था, नॉट फॉर हैवी एलिमेंट्स। ओके, सो गॉट फेल। तो सेकंड लिमिटेशन रही बेटा, दिस वाज एप्लीकेबल ओनली फॉर लाइटर एलिमेंट्स। सेकंड लिमिटेशन, सेकंड लिमिटेशन बेटा, दिस वाज एप्लीकेबल ओनली फॉर, सेकंड लिमिटेशन, दिस लॉ was applicable only for lighter elements. Lighter elements having atomic weight 40. Having atomic weight up to 40. Think atomic weight 40 तक था, सिर्फ उन्हीं एलिमेंट्स के लिए एप्लीकेबल था, ये हैवियर एलिमेंट्स के लिए एप्लीकेबल नहीं था। सो दिस लॉ गॉट फेल, ये भी फेल हो गया बेटा लिमिटेशन के कारण। अब उसके बाद फिर नेक्स्ट आया बेटा फिर मेंडेलीव। मेंडेलीव ने अपना लॉ दिया, एंड दैट लॉ इज मेंडेलीव्स पीरियोडिक लॉ। फिर मेंडेलीव आया। ओके, इसके बाद न्यूलैंड के बाद मेंडेलीव 1869 में आया। 1869 में मेंडेलीव से थोड़ा पहले साइड बाय साइड लोदन मियर जाता है, ठीक है ना, बट उसका इनको ज्यादा कंट्रीब्यूशन नहीं रहा। तो हम मेन पॉइंट डिस्कस कर रहे हैं 1869 में ही मेंडेलीव भी आया। मेंडेलीव ने क्या कहा, हम मेंडेलीव पीरियोडिक टेबल डिस्कस करेंगे जो काफी टाइम तक चली। ओके बेटा, 1869 में मेंडेलीव ने अपनी पीरियोडिक टेबल दी, दैट पीरियोडिक टेबल इज कॉल्ड मेंडेलीव पीरियोडिक टेबल, एंड द लॉ गिवन बाय हिम is called Mendeleev's periodic law. Okay? तो अब हम discuss करने जा रहे हैं बेटा Mendeleev's periodic law. क्या था Mendeleev's periodic law? हम ये discuss करेंगे। Mendeleev ने जो law दिया था, that is called Mendeleev's periodic law. कैसे arrange किया? ये discuss करेंगे। इसके अंदर how Mendeleev arranged these elements. Okay? तो third is Mendeleev's periodic law. क्या था Mendeleev periodic law बेटा? He gave this law in 1869 में दिया था बेटा Mendeleev ने ये law अपना। Okay? क्या था इस law के according? Mendeleev ने क्या कहा बेटा? He arranged different known elements. Actually जब Mendeleev ने अपना law दिया, उस time पर बेटा only 63 elements were known. At that time, 1869 तक सिर्फ 63 elements ही known थे, पता था उस time तक। Okay, all elements जितने भी थे उस time पर 63 elements known थे उस time पर। Okay बेटा, तो भाई उसने अपना law दिया, that is Mendeleev periodic law। क्या कहा? He arranged all the known elements in the increasing order of their atomic masses. Atomic masses के increasing order में arrange किया। कैसे arrange किया बेटा? In such a way that बेटा the elements are repeated after or the elements having similar properties are repeated after regular interval. उसने ये नहीं कहा कि 8th element है, 7th element है, 9th element, कुछ ऐसा कुछ नहीं कहा। उसने क्या कहा कि जब different elements को arrange करेंगे in the increasing order of their atomic masses or atomic weight, then the elements with similar properties are repeated after regular interval. उसने ये कहा, simple point use किया उसने। Okay? हाँ, और इसी point पर base होके हम बोल सकते हैं, इसका मतलब क्या है कि जो properties होती हैं elements की, जो properties होती हैं बेटा physical and chemical properties of the elements are periodic function of their atomic weights. उसने ये कहा। फिर Mendeleev ने क्या कहा कि the
प्रॉपर्टीज कौन कौन सी, फिजिकल एंड केमिकल प्रॉपर्टीज. ओके, फिजिकल एंड केमिकल प्रॉपर्टीज ऑफ एलिमेंट्स आर पीरियोडिक फंक्शन ऑफ देयर एटॉमिक वेट, मीन एटॉमिक वेट पर डिपेंड करती हैं ये प्रॉपर्टी. अकॉर्डिंग टू दिस लॉ बेटा, द फिजिकल एंड केमिकल प्रॉपर्टीज ऑफ एलिमेंट्स आर पीरियोडिक फंक्शन ऑफ देयर एटॉमिक वेट. भाई उसने क्या कहा कि जो प्रॉपर्टीज है एलिमेंट्स की, दीज प्रॉपर्टीज आर फंक्शन ऑफ देयर एटॉमिक वेट. इसका मीनिंग जो प्रॉपर्टीज है डिफरेंट एलिमेंट्स की, दीज प्रॉपर्टीज डिपेंड अपॉन एटॉमिक वेट पर डिपेंड करेंगे. ओके, और दूसरी डेफिनेशन दी फिर उसने क्या कहा, और अकॉर्डिंग टू दिस लॉ व्हेन एलिमेंट्स आर अरेंज्ड इन द इंक्रीजिंग ऑर्डर ऑफ देयर एटॉमिक वेट, बट एटॉमिक वेट के इंक्रीजिंग ऑर्डर में अरेंज किया, देन द एलिमेंट्स विद सिमिलर प्रॉपर्टीज get repeated after some regular interval. फिर regular interval के बाद तो elements with similar properties होंगे वो repeat होते जाएंगे. कैसे बेटा, how The elements with similar properties get repeated after some regular interval, बेटा कैसे बोल सकते हैं बेटा ये कि suppose हमने arrange किया बेटा first lithium then beryllium then boron carbon nitrogen oxygen fluorine आ गई है, फिर उसके बाद क्या आ जाएगा बेटा noble gases. But एक और point मैं आपको बताना चाह रहा हूँ यहाँ पर साथ के साथ, जब 1869 में मेंडेलीव ने अपनी periodic table बनाई थी उस टाइम पर नोबल गैसेस डिस्कवर नहीं हुई थी, उस टाइम पर उसने नॉर्मल वे से बनाई. ओके, हैलोजन्स के बाद क्या आ गए, फिर से फर्स्ट ग्रुप के एलिमेंट आ गए, ठीक है ना. बट आफ्टर द डिस्कवरी ऑफ नोबल गैसेस अराउंड 1900 नोबल गैसेस की डिस्कवरी हुई, डोबरनियर ने खुद अपनी टेबल को मॉडिफाई कर दिया फिर, और दैट टेबल इज बेटा मॉडिफाइड पीरियोडिक टेबल. ओके, मॉडिफाइड मेंडेलीव पीरियोडिक टेबल बनी, उसमें क्या था बेटा, उसमें नोबल गैसेस भी थी, नोबल गैसेस को जीरो ग्रुप में रखा गया, रखा तो गया लास्ट में. मेंडेलीव ने क्या किया बेटा, जो डिफरेंट एलिमेंट्स थे उनको 8 ग्रुप में डिवाइड किया था. ओके, तो पॉइंट क्या था वहां पर, आफ्टर द डिस्कवरी ऑफ नोबल गैसेस ही पुट ऑल दीज नोबल गैसेस इन जीरो ग्रुप, उसने एक जीरो ग्रुप बनाया बेटा. ओके, तो जीरो ग्रुप में उसने अरेंज कर दिया. ओके, तो आफ्टर द डिस्कवरी ऑफ नोबल गैसेस क्या था, अगेन क्या रहा बेटा, अब 63 नहीं, उस टाइम पे फिर ज्यादा एलिमेंट्स हो गए थे अप टू द डिस्कवरी ऑफ नोबल गैसेस, जब स्टार्ट किया उस टाइम थे 63 थे, अंडरस्टैंड किया पॉइंट. नाउ तो क्या रहा बेटा, तो व्हेन द एलिमेंट्स आर अरेंज्ड इन इंक्रीजिंग ऑर्डर देयर एटॉमिक वेट देन द एलिमेंट्स विद सिमिलर प्रॉपर्टीज गेट रिपीटेड आफ्टर सम रेगुलर इंटरवल. मीन मैं बोल रहा था लिथियम सोडियम पोटेशियम ये तो सेम ग्रुप में आ गए बेटा, लिथियम बेरिलियम बोरोन कार्बन नाइट्रोजन ऑक्सीजन फ्लोरीन, देन क्या आएगा, नियोन आ जाएगा नोबल गैसेस की डिस्कवरी के बाद, फिर सोडियम एंड सो ऑन चलते जाएंगे. मीन द एलिमेंट्स विद सिमिलर प्रॉपर्टीज आर रिपीटेड आफ्टर सम रेगुलर इंटरवल. फॉर एग्जांपल इन दिस वे बेटा लिथियम के बाद आएगा बेटा बेरिलियम बोरोन कार्बन नाइट्रोजन ऑक्सीजन फ्लोरीन, देन क्या आ जाएगा, नियोन नोबल गैसेस. देन उसके बाद क्या आएगा बेटा, फिर सोडियम देन मैग्नीशियम
देन बेटा एल्यूमिनियम सिलिकॉन फॉस्फोरस सल्फर क्लोरीन देन नियोन के बाद क्या आता है भाई आर्गन आता है एंड आफ्टर दैट क्या जा रही है यहाँ पर पोटेशियम यहाँ पर कैल्शियम एंड सो ऑन चलते जाएंगे डिफरेंट एलिमेंट इस टाइप से। तो इसने एट वाला पॉइंट नहीं बोला जो न्यूलैंड ने बोला था ओके इसने क्या कहा द एलिमेंट्स विद सिमिलर प्रॉपर्टीज आर रिपीटेड आफ्टर सम रेगुलर इंटरवल बोल दिया इसने ओके तो दिस इज मेंडेलियस पीरियोडिक लॉ इसी लॉ पर बेस होकर बेटा अपने इस लॉ पर बेस होकर मेंडल ने अपनी पीरियोडिक टेबल बनाई एंड दैट टेबल इज कॉल्ड बेटा मेंडेलियस पीरियोडिक टेबल उस टेबल को हम बोलते हैं मेंडेलियस पीरियोडिक टेबल। क्या था मेंडेलियस पीरियोडिक टेबल बेटा फिर से वही पॉइंट ही अरेंज द डिफरेंट एलिमेंट्स इन डिफरेंट ग्रुप्स वही डिफरेंट ग्रुप्स में अरेंज किया बेटा डिफरेंट एलिमेंट्स को ओके और डिफरेंट ग्रुप्स में एट ग्रुप में मैं आपको बता रहा हूं बट मॉडिफाइड जो टेबल थी साथ ही साथ उसने क्या कहा बेटा जीरो ग्रुप भी लेकर आया जीरो ग्रुप लेकर आया एंड देन व्हाट हैपेंड बेटा सेवन पीरियड में डिवाइड किया उसने डिफरेंट एलिमेंट्स को तो एट ग्रुप थे जीरो ग्रुप भी आ गया फिर वहां पर एंड देन व्हाट हैपेंड बेटा आफ्टर दैट पीरियड कितने बनाए उसने सेवन पीरियड बनाए और एट द बॉटम ऑफ दिस पीरियडिक टेबल ही पुट लेंथेनॉइड्स एंड एक्टिनॉइड्स और लेंथेनॉइड एक्टिनॉइड को एट द बॉटम ऑफ दिस पीरियडिक टेबल पर रखा उसने बेटा ओके सो ये थी मेंडेलियस पीरियडिक टेबल। अब बट इस ये भी फेल हो गई मेंडेलियस पीरियडिक टेबल भी फेल हो गई मेंडेली लॉ भी फेल हुआ ओके क्यों इसकी कुछ